हाँ शिवम जी, आपकी बेटी का ट्रीटमेंट चल रहा है मेरे से। हाँ जी, हाँ जी। 12 मई 2024 से। हाँ जी। बिटिया का नाम है मायरा और एज 5.5 साल है। ठीक है, इसको आप मेरे पास स्टार्टिंग में लाए थे कफ और कोल्ड एलर्जी के लिए। खांसी की ज़्यादा समस्या। खांसी की ज़्यादा समस्या थी। अभी आपको बेटी को 12 मई से और आज जो हो गया 10 अगस्त है, अप्रॉक्सीमेटली कम से कम जून जुलाई अप्रॉक्सीमेटली 3 महीने के करीब हो गया है बेटी का ट्रीटमेंट। आप बेटी का क्या हाल है आपकी? बिल्कुल ठीक है, अभी कोई भी समस्या नहीं है। उसके पास से खांसी एक बार हुई थी, फिर वो 2-4 दिन के लिए खांसी हुई, फिर ठीक हो गई वो। मतलब अब जो पहले आप लेकर आए तो उसमें अब में कोई दिक्कत नहीं है? कोई भी समस्या नहीं है, खांसी बिल्कुल जा चुकी है। अभी खांसी की कोई भी सिम्टम नहीं है। लेकिन मौसम चेंज हो रहा है तभी खांसी नहीं हो रही। नहीं हुई खांसी ना, मतलब हम प्रिकॉशनरी दवाई चला रहे हैं ताकि इसकी ये प्रॉब्लम को खत्म कर दें जड़ से। और अपना जो ट्रीटमेंट 12 मई 2024 से स्टार्ट हुआ है, तो मैं ये चाह रहा हूँ इसका ट्रीटमेंट जो हम एंड करेंगे वो 12 मई 2025 तक। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, एक साल, ताकि इसका जो भी इम्यूनिटी है, इम्यूनिटी भी डेवलप हो जाए बच्चे की, और जो भी प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम खत्म हो जाए। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, बिल्कुल। मतलब आप यू आर वेरी मच 100% सेटिस्फाइड। ओके, थैंक यू।